राजस्थान सरकार की वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना के अंतर्गत विशेष रेलगाड़ी 8 अक्टूबर को सुबह 10:50 पर हनुमानगढ़ रेलवे स्टेशन से रामेश्वरम मदुरई के लिए रवाना होगी। देवस्थान विभाग आयुक्त कन्हैया लाल स्वामी ने बताया कि इस यात्रा में हनुमानगढ़ से 350 और सूरतगढ़ से 326 कुल मिलाकर 676 यात्री शामिल होंगे। हनुमानगढ़ जिले के यात्रियों को सुबह 6 बजे हनुमानगढ़ स्टेशन और श्रीगंगानगर जिले के यात्रियों को सुबह 6 बजे सूरतगढ़ स्टेशन पर रिपोर्ट करना होगा। यात्रियों की देखरेख के लिए ट्रेन प्रभारी, प्रत्येक कोच में 2 कर्मचारी तथा चिकित्सा सुविधा हेतु 1 डॉक्टर व 2 नर्सिंग अधिकारी नियुक्त रहेंगे। यात्रियों को आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी, चिकित्सकीय प्रमाण पत्र, आधार कार्ड और 2 पासपोर्ट फोटो साथ लेने होंगे।